हाय फ्रेंड, आप जैसा कि देख रहे हैं इसमें मशीन बहुत स्पीड में चल रही है, लेकिन ट्रोबोस्कोप की वजह से इमेज दिखने में आ रहा है कि क्या लिखा हुआ है और ये कैसे काम करता है। आप जैसा कि यहाँ देख रहे हैं मशीन की स्पीड है कम से कम 300 आरपीएम और ये अनवाइंडर और रिवाइंडर आपको दिखा रहे हैं जहाँ से मटेरियल को लपेटा जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कैमरा इतना तेज़ है कि इसमें पता चलता है प्रॉब्लम्स कहाँ से आया कहाँ से नहीं आया। यही प्रॉब्लम देख